क्या आप भी गर्दन चटकाते हैं? सिर्फ 2 सेकंड की राहत और कभी कभी ब्रेन स्ट्रोक का खतरा। हमारी गर्दन में 2 इम्पॉर्टेंट आर्टरी होती हैं, कैरोटिड आर्टरी एंड वर्टिब्रल आर्टरी। अगर अचानक तेज जर्क या रोटेशन से आर्टरी की इनर लाइनिंग में टियर हुआ, इसे कहते हैं सर्वाइकल आर्टरी डायसेक्शन। वहाँ पर क्लॉट बनकर ब्रेन तक जाएगा और इश्केमिक स्ट्रोक हो सकता है। नेक क्रैकिंग के बाद अगर आपको सर में तेज दर्द, डबल विजन दिखाई दे रहा है या फिर एक साइड की बॉडी में वीकनेस दिखाई दे रहा है तो आप तुरंत हॉस्पिटल जाइए। याद रखिए, बी फास्ट रूल। हर नेक क्रैकिंग जो है ब्रेन स्ट्रोक नहीं होता है, रेयर रिस्क है, रियल है। सेल्फ नेक मैनिपुलेशन की आदत मत बनाइए। 2 सेकंड की राहत और ज़िंदगी भर का पछतावा बन सकती है। शेयर दिस अवेयरनेस, सेव द ब्रेन।